आज़ादी का जश्न वक्ख वक्ख थावां दे उत्ते वक्ख वक्ख मैदानां दे विच मनाउंदे आ, पर अज एक आज़ादी का जश्न हैगा जिहड़ा जिंदगियां बचाउण वाला, उस नाल तुहानूं रूबरू करवावांगे। इस वेले वैसे तो तुसीं मुहब्बत का पैगाम भी नाल नाल सारे भाईचारे नूं इकट्ठा करके दे रहे हो, पर बहुत लोग ने जिन्हां दा कारोबार ही इस वेले नफरतां दीआं दुकानां तों चलदा है। ਰਾਜਿੰਦਰਪਾਲ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਲੱਡ ਲੈ ਲਓ, ਬਿੱਲੂ ਫੌਜੀ ਜੀ ਮੁਹੰਮਦਨ, ਮੈਂ ਹਿੰਦੂ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਸਾਡਾ ਬਲੱਡ ਲੈ ਲਓ ਤੇ ਦਿਖਾਓ ਕਿਹਦਾ। ਜਦੋਂ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬਲੱਡ ਲਾਓ, ਜਾਨ ਬਚਾਓ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬੇਫਾਲਤੂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ 'ਚ ਰਾਜਨੀਤੀ 'ਚ ਫਸਦੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਇੱਕ ਟੋਟਕੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਆਮ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਬੇਵਕੂਫ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ। ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਅਸੀਂ ਖੂਨਦਾਨ ਕਰਕੇ ਮਨਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਈਏ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਜਾਨ ਹੈਗੀ ਖੂਨ ਦੀ ਘਾਟ ਕਰਕੇ ਨਾ ਜਾਵੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਹਨੂੰ ਬਲੱਡ ਚਾਹੀਦਾ ਹੋਊਗਾ, ਇਹ ਭੋਲੇ ਭਾਲੇ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਗੇ। ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਜੀ, ਇਕੱਲਾ ਬਲੱਡ ਨਹੀਂ, ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਬੁਲਾਓ। ਲੋਕ ਭਲਾਈ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਲਈ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਵੀ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਜੀ। ਜਿੰਨੇ ਪਹਿਲੇ ਕੈਂਪ 'ਚ ਯੂਨਿਟ ਸੀ, ਦੂਸਰੀ ਵਾਰ ਉਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੇ, ਇਸ ਵਾਰ ਉਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧਣਗੇ। ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਸ ਕੈਂਪ ਦੀ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਯੂਨਿਟੀ ਇਨ ਡਾਇਵਰਸਿਟੀ ਆ। ਇਹ ਪਰਟੀਕੁਲਰ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਟਾਰਗੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਲਗਭਗ ਸਾਰੀ, ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨਫ਼ਰਤਾਂ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕਜੁੱਟ ਕਰਕੇ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦਾ ਔਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦੀ ਸਟਰੈਂਥ ਔਰ ਸਫਲਤਾ ਦੁੱਗਣੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹਿੰਦੂ, ਮੁਸਲਿਮ, ਸਿੱਖ, ਈਸਾਈ ਸਭ ਹੈ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਭਾਈ। ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕੌਣ ਹਿੰਦੂ ਆ, ਕੌਣ ਸਿੱਖ ਆ, ਕੌਣ ਈਸਾਈ ਆ, ਕੌਣ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆ। ਸਲਾਮ, ਨਮਸਤੇ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਕੀਕਤ ਟੀਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਹਾਂ ਕਾਸਿਫ ਫਾਰੂਕੀ। 15 ਅਗਸਤ ਦੇ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਵੱਖੋ ਵੱਖ ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਮੈਦਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਅੱਜ ਇੱਕ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲਾ, ਉਸ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੂਬਰੂ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਅਹਿਮਦਗੜ੍ਹ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿੱਥੇ ਅਹਿਮਦਗੜ੍ਹ ਵੈਲਫੇਅਰ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਤੀਜਾ ਖੂਨਦਾਨ ਕੈਂਪ ਹੈਗਾ, ਖੂਨਦਾਨ ਕੈਂਪ ਨਾ ਕਹਿ ਕੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕੈਂਪ ਹੈ ਇਹ, ਜਿੱਥੇ ਹਰੇਕ ਸਾਲ ਸੈਂਕੜੇ ਲੀਟਰ ਜਿਹੜਾ ਖੂਨ ਹੈਗਾ, ਸੈਂਕੜੇ ਯੂਨਿਟ ਖੂਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਇਕੱਠੇ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇਹ ਕੈਂਪ ਦੀਆਂ, ਨਾ ਸਿਰਫ ਖੂਨਦਾਨ ਕੈਂਪ ਸਗੋਂ ਅਹਿਮਦਗੜ੍ਹ ਵੈਲਫੇਅਰ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ ਅਤੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੋ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਦੇ ਜ਼ਰੂਰਤਮੰਦ ਇਲਾਕਿਆਂ 'ਚ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਅਖੀਰੀ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਸਿਹਤ, ਮੈਡੀਕਲ ਅਤੇ ਸ਼ੂਗਰ ਕੈਂਪ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁਫਤ ਕੈਂਪ ਵੀ ਲਗਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਹੋਰ ਸੇਵਾਵਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਪੰਡਾਲ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਰੌਣਕ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲੀ, ਉਹ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸੱਜ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੇਸਮੈਂਟ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੀਮਤੀ ਖੂਨ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜਾਨ ਬਚ ਜਾਏ, ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੇ ਭਲੇ ਲਈ ਖੂਨ ਦਾਨ ਕਰੋ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਲੋਗਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਰਿੱਕੀ ਸੂਦ ਹੋਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਅਹਿਮਦਗੜ੍ਹ ਵੈਲਫੇਅਰ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਖੂਨਦਾਨ ਕੈਂਪ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਵੈਲਫੇਅਰ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕੀ ਨਾਂ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਬੜੀਆਂ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਰੌਣਕਾਂ ਲਾਈਆਂ ਨੇ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜੇ ਸ਼ਹਿਰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਰਹੇ ਤਾਂ ਖੂਨ ਦੀ ਘਾਟ ਕਰਕੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜਾਨ ਨਾ ਜਾਵੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਸਰ ਇਹ ਗੱਲ ਵੀ, ਜੇ ਹੁਣ ਹਰੇਕ ਬੰਦਾ ਇਸ ਜਾਗਰੂਕ ਵੀ ਨੇ ਲੋਕ ਇਸ ਲਈ ਬਲੱਡ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਹਿਯੋਗ ਕਰੀਏ। ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸੀਆਂ ਦਾ, ਇਲਾਕਾ ਵਾਸੀਆਂ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਹਿਯੋਗ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਵਾ ਸਾਨੂੰ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਬਾਕੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਿਹਾੜਾ ਹਰੇਕ ਪਾਸੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੈਗਾ ਵਾ ਜੀ ਜੀ। ਸੋ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੁਛ ਕੁ ਹੋਰ ਲੋਕ ਵੀ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ? ਬਿੱਲੂ ਖਾਨ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਕੀ ਕਹੋਗੇ? ਬਸ ਕਹਿਣਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਹਿਯੋਗ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜੀ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ, ਵਧੀਆ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਮਤਲਬ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖ, ਮੁਸਲਮਾਨ, ਹਿੰਦੂ ਭਾਈਚਾਰਾ, ਸਾਰਾ ਜੀ, ਸਾਰਾ ਹਿੰਦੂ ਭਾਈਚਾਰਾ, ਸਾਰਾ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਖੁਦ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆ ਜੀ, ਇਹ ਸਿੱਖ ਆ ਜੀ, ਅੱਜ ਤਾਂ ਬਸ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਮੇਨ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਹਿੰਦੂ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਰਿੱਕੀ ਸਾਹਿਬ, ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਚ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਲਾਮ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀਰ ਜੀ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਅਗਰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਅਸੀਂ ਖੂਨਦਾਨ ਕਰਕੇ ਮਨਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਈਏ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਜਾਨ ਹੈਗੀ ਖੂਨ ਦੀ ਘਾਟ ਕਰਕੇ ਨਾ ਜਾਵੇ।
बिल्कुल जी, एक्चुअली अजकल देखने को मिलता, पहले तो मैं तुहाड़ी आजादी की गल ते करांगा। असल च देखो आजादी उही हुंदी है जदों असी कोई भी काम करते हैं साडे मन नूं खुशी हुंदी है, और अज जिहड़ा इह दिहाड़ा है उसके नाल नाल उस नूं ध्यान च रखते हुए, तो दूजी गल असी भगत पूरन सिंह जी की याद नूं समर्पित करके ये कैंप ऑर्गेनाइज़ किया। और जिहड़ी तुसीं गल कीती कि खून की घाट, जिहड़ी खून की घाट है जी, जे साडी सोच वधिया होगी तो मैनू लगता भी कभी खून की घाट नहीं हो सकती। देखो एक ब्लड इहजी चीज़ है, खून इहजी चीज़ है जिहड़ा किसी फैक्ट्री चो नहीं मिल सकता, किसी बंदे चो नहीं मिल सकता, किसी जानवर के विचों खून कढ के नहीं बंदे नूं ला सकते। सो असी एक इंसान इंसान की जिंदगी बचा सकता है, तो सानू सारे नूं इकट्ठे होकर यह उपराला करना चाहिए। कई लोग गलत धारनावां फैलाउंदे ने भी ब्लड देने नाल आ हो जाता, ब्लड देने नाल आ हो जाता। साडी संस्था के जिन्ने भी मैंबर ने, कई मैंबर है जिन्हें जिन्हें 30+ बार ब्लड दे चुके हैं, मैं खुद भी 30+ बार ब्लड दे चुके हैं जी, तो मैनू यह बड़ा माण आ भी देखो मेरे सारा भाईचारा खड़ा जी। तो जिहड़े असी आजादी की गल करिए, असी सारे ही आजाद हाँ, सानू मैनू अपने भैन भरावां ते बड़ा माण है, और जिन्होंने मैनू इन्ना प्यार बख्शिया। तो यह जिहड़ा कैंप है जी, ये अहमदगढ़ वैलफेयर एसोसीएशन का कहने लिए है, क्योंकि किसी ना किसी इनिशिएटिव लेना पैंदा है काम करन दे लिए, अग्गे आने के लिए, पर यह सारे शहर वासियों का, सारे भैन भरावों का कैंप है जी। बिल्कुल जी, इस वेले वैसे तो तुसीं मुहब्बत का पैगाम भी नाल नाल सारे भाईचारे नूं इकट्ठा करके दे रहे हो, पर बहुत लोग ने जिन्हां दा कारोबार ही इस वेले नफरतां दीआं दुकानां तो चलदा। नहीं जी, मैं तो देखो संस्कार होंगे ने जी, आ मेरे सारे बजुर्ग खड़े ने मेरे नाल, हिंदू मुस्लिम सिख भाईचारा सारे, क्रिश्चन भी बाहर बैठे ने जी, तरसेम जी बैठे ने, आए हुए ने जी मसीह भाईचारे तो, उन्हों का सन्मान करके आए हैं। तो मैनू इत्थे तुसी देखियो, तुसी हजे तो शुरू होया हैगा जी, तुसी देखियो भी तुसी ए महसूस करूंगे भी यार इत्थे सारे ही धर्मां दे लोग बैठे ने, और कट्ठे बैठे मिलणगे तुहानू इक्को ही चेहरां ते, ते असी बहुत, तुसी एक चीज़ देखो जी, आ खड़े ने मेरे वड्डे वीर जी राजेंद्रपाल जी, इन्हां दा ब्लड लै लो, बिल्लू फौजी जी मोहम्मदन, मैं हिंदू जी, मेरा साडा ब्लड लै लो, तो दिखाओ कि जदों लोड़ हुंदी है उदों कहिंदे ब्लड लाओ जान बचाओ। तो बे जदों असी बेफालतू दीआं गल्लां च राजनीति च फसदे करदे आ, उह इक टोटके हुंदे ने आम जनता नूं बेवकूफ बनाउण दे लई, पर जिहड़ियां समाजिक संस्थावां ने उह इन्हां चीज़ां तों उपर उठ के काम करदियां ने। ते मैं साडे शहर दीआं सारीआं समाज सेवी संस्थावां दा बहुत बहुत धन्नवाद करदा, साडे प्रशासन दा बहुत बहुत धन्नवाद करदा, गुरद्वारा सिंह सभा दा बहुत बहुत धन्नवाद करदा, जिहड़े हमेशा साडे ते अपना आशीर्वाद हत्थ भरिया हत्थ बनाई रखदे ने, जिन्हां नाल साडे समाज दीआं समाज सेवी संस्थावां जदों सानूं हौसला दिंदियां ने साडे हौसले चौगने हो जांदे ने जी। और मैं शहर वासियां नूं इक्को ही वादा करूँगा, जदों भी कदी ब्लड दी लोड़ पैंदी है अपने हलके दे विच नहीं, जिथों मर्जी मैनू फोन करो, मैं मेरे भैन भरा ब्लड बैंकों के बैठे ने, मैं इन्हों भैन भरावों फोन करके चाहे आप जाना पवे जिथों मर्जी आप जी ब्लड दवाऊंगा। पहलों मैं तुहाडियां मिन्नतां करदा भी मैनू इत्थे आके ब्लड दे के जाओ, ब्लड कैंप तुसीं देख ही रहे हो, ये कैंप नहीं, ये मेला है। तो जे इन्हों कल ब्लड चाहिए होगा, ये भोले भाले कितने जाएंगे, साडी टीम हमेशा हाजिर है जी, कल्ला ब्लड नहीं, जदों मर्जी बुलाओ, लोग भलाई के कामों लिए असं अपन जाना भी देने तैयार हाँ जी। बहुत बहुत शुक्रिया। सो ये सन रिकी जी, साढ़े नाल जिशान हैदर ने, उन्होंने भी असं गलबात करते हैं। जिशान, किस नज़रिए नाल देखते हो रिकी जी? मैं लगता थोड़े जे भावुक भी हो गए। एक्चुअली साडा छोटा जिहा शहर है, तकरीबन 45-50 हज़ार के करीब आबादी होगी इस कस्बे की। वैसे भी सोशल वैलफेयर ऑर्गेनाइजेशन होर भी ने जिहड़ियां इस कैंप दे यानी पहला यानी खूनदान कैंप लगवाउंदियां ने, पर जो रिकी ने पिछले 3-4 सालों तो हंबड़ा मारिया, ये बिल्कुल लाजवाब आ, ये असं टोटली स्पीचलैस हाँ। मैनू नहीं लगता भी यदा कोई बदल हो सकता, ये तीसरा कैंप आ, और मैनू लगता कि जिन्हें पहले कैंप की यूनिट थी दूसरी बार उस तो ज़्यादा वधे, इस बार उस तो ज़्यादा वधनगे। और उस तो भी ज़्यादा इस कैंप की खूबसूरती यह है कि यूनिटी इन डायवर्सिटी आ, ये पर्टिकुलर किसी एक कम्यूनिटी टारगेट नहीं करते, लगभग सारी जिमें अज आप देख रहे हैं नफरतों का बाजार भरया होया, ये सारी कम्यूनिटिया एकजुट करके लैके चलता, और स्ट्रेंथ और सफल ਤਾਂ ਦੁੱਗਣੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਵਲੰਟੀਅਰ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਹਰਜਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ। ਅੱਛਾ ਹਰਜਿੰਦਰ ਜੀ, ਕੀ ਫੀਲਿੰਗ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਜਦੋਂ ਜੁੜ ਕੇ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੇ ਭਲੇ ਲਈ ਕਾਰਜ ਆਰੰਭਦੇ ਨੇ? ਹਿੰਦੂ ਮੁਸਲਿਮ ਸਿੱਖ ਈਸਾਈ ਸਭ ਹੈ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਭਾਈ, ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕੌਣ ਹਿੰਦੂ ਆ, ਕੌਣ ਸਿੱਖ ਆ, ਕੌਣ ਈਸਾਈ ਆ, ਕੌਣ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆ, ਸਭ ਕੀ ਕਰਨ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਖੂਨਦਾਨ ਕਰਨ ਆਉਂਦੇ ਆ। ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਖੂਨਦਾਨ ਕਰੋ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਾਨ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰੋ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਸੋ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਵੱਖ ਵੱਖ ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਡਾਕਟਰਸ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਨੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਲੋਕ ਵੀ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੂਨਦਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਔਰ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲਾ ਇਹ ਕੈਂਪ ਹੈ, ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲਾ
जिहड़ा असीं कह लईए कि जज्बा है पिछली बार भी सैकड़े लीटर यूनिट जिहड़ा खून हैगा वह इत्थे इकट्ठा किया गया सी जिस नाल बहुत ज़्यादा जिंदगियां बचाईया गईं साडे नाल एक हैगे ने होर जिहड़े शख्स ने तुहाडा की नाम कुलदीप सिंह गरचा जी मेरा अच्छा गरचा जी की कहो मैं तो ये गल कहूँगी पहला तो असीं गुरु साहब जी का धन्यवाद करते हैं जिन्होंने सानू यह हिम्मत दात बख्शी आ दूसरा मैं ये गल कहना भी नफरत भजाओ तो प्यार बधाओ तीसरी गल मैं ये बेनती करता संगत में भी 18 साल की उम्र तो लैके 70 साल तक तुम खूनदान कर सकते हो 52 साल के बच्चे तुम एक साल के बच्चे खूनदान कर रहे हो तो अपने 52 साल थोड़ा ना 208 बारी बनता खून खून देना कुछ नहीं फर्क पता मैं 33-34 बार मैं खून आप दे रहा हर एक बेनती करता खून वो तो वह दो किसी की जान बचाओ एक बोतल देने दे सानू कोई फर्क नहीं पैंदा 3 बंदियां की जान बचती है वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतह जी जी बहुत बहुत शुक्रिया सो ये तस्वीर ने जिहड़ियां असीं तुहानूं इस वेले दिखा रहे हैं तुहानूं हुण दिखावांगे कि खूनदान करन दे फायदे की हुंदे ने साडे नाल डॉक्टर्स की टीम हैगी उहनां नाल असीं गलबात करांगे समझण की कोशिश करांगे कि सत श्री अकाल जी सत श्री अकाल जी की नाम जी तुहाडा हरमीत सिंह अच्छा हरमीत जी बहुत लोगों नूं वहम भरम भुलेखे हुंदे ने कि जेकर असीं खूनदान करता या खून कढ़ाता सानूं कमजोरी होजू नहीं बिल्कुल नहीं हुंदी जी कोई कमजोरी नहीं आती पता भी नहीं लगता ब्लड दिते दा फायदा की हुंदा खून देने दा फायदा जी खून देने नाल बहुत फायदे हुंदे शरीर नूं कोई बीमारी नहीं छेती लगती अपडेशन जिहड़ी हुंदी आ ब्लड दी अपने नवें सैल वगैरह बनने शुरू हो जांदे आ इन्हां दे इन्ना कोई कमजोरी नहीं आती 18 साल तो 60 साल तक बंदा तंदुरुस्त दे सकदा किहड़ा बंदा खून नहीं दे सकदा शुगर वाला जिन्हों कोई काले पीले मेजर बीमारी वो नहीं दे सकदा अच्छा खून देन दे नाल जिहड़ा खून देन दा हुंदा टेस्ट किहड़े किहड़े अपने आप च ही हो जाते हैं तो उन्होंने फायदा होंगे अगर कोई प्रॉब्लम होंगी टेस्ट होंगे जी HIV HCV HBCG BDL मलेरिया मेजर टेस्ट होंगे सारे ये हमने हमने खूनदान करके हटे ने भाई साहब हमने उन्होंने गलबात करते हैं भाई साहब बहुत लोग कहते हैं भी खूनदान करने तो बाद कमजोरी आ जाती कुछ फील हो रहा है सानू तो अज तक होया नहीं जिस इन्नी बड़ी खूनदान दिता अभी तो इन्होंने से तेन कहना सानू जान दो कहते हजे बह जाओ 10 मिनट तुम्हें चक्कर आ जाते पर सानू अज तक यह कुछ नहीं होया जी अभी कहने भी वो वो खूनदान करो अखा दान करो वो तो वह जिन्हें शरीर के अंग ने जो थोड़ा परमात्मा ने दिते ने इन्हों दान करा तो दूजे थोड़ी थोड़ी दूजे राही देख सकते हो कि सुकून मिलता जो खूनदान होंगे शरीरिक तौर पर मानसिक तौर मैं कहना जी ये जरा बयान नहीं कर सकते जी जिन्ना सुकून मिलता है बयान नहीं कर सकते जी हाँ जी नाम मेरा नाम जी बब्बू पंडित कहते हैं जी मैं सारे हाँ जी आम आदमी पार्टी तो जी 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 बहुत बहुत मजहब दियाँ दीवारा लंघ के सियासत दियाँ दीवारा लंघ के हर एक शख्स हैगा जिहड़ा इस खूनदान कैंप का जिहड़ा वह हिस्सा बनया होया नाल नाल रिफ्रेशमेंट का भी जिहड़ा इंतजाम है वह किया गया सो इसे उम्मीद नाल इसे आस नाल कि आने वाले समय के जिहड़ा ये खूनदान कैंप है वह इस तरीके नाल जिंदगियां बचाउंदा रहे इस तरीके नाल इंसानियत का सुनेहा दे के होका दे के आने वाले समय के जिहड़ी कीमती जाना ने इस खूनदान के जिहड़ियां इस तरीके नाल वह बचदियां रहन कासिफ फारूकी हकीकत टीवी पंजाबी अहमदगढ़।